दोस्तों आज हम इसकी भी सर्विस कर देते हैं। जिसका ये लैपटॉप है बोल रहा था कि सर्विस कर देनी इसकी, ये बहुत ही गंदा और चल नहीं रहा। अब मैं सोचने लगा चलो इसकी भी सर्विस कर देते हैं। थोड़ा मशीन में डाल देते हैं इसको और डाल डुल के पानी धोते देते हैं इसको, ताकि जो है ये भी अच्छा हो जाए और चलने लगे अच्छी तरीके से। चलो अब ले आए हैं वॉशिंग मशीन के पास और अब करते हैं इसका काम। बने रहे इस वीडियो में और दिखाते हैं आपको इस लैपटॉप में हुआ क्या एक्चुअली में। देखिए ये लैपटॉप हमने ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद दिखा देते हैं आपको, उसके बाद करते हैं इसकी सर्विस। आया समझ में? देखिए ये बोला है टों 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 टों, 1 2 3 4 5। यदि 5 बार भी आपका लैपटॉप कर रहा है, डेल का लैपटॉप है, तो समझ लीजिए आपका बायोस सेल का इशू है। बायोस सेल चेंज कर लीजिए तो आपका इशू रिसोल्व हो जाएगा। 99% नहीं, 101% आपका इशू रिसोल्व हो जाएगा। ये ऑन हो गया है एक्चुअली में, ये ऑन तो हो गया है लेकिन ये स्लो चल रहा है। अब इसको दूर करने के लिए इसकी हम इसको खोलेंगे। खोलने के बाद करेंगे इसकी सर्विस। बने रहे इस वीडियो में और जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करें। देखिए दोस्तों इसके निकाल दिए हैं सारे स्क्रू, ये रखे हुए हैं और सारे स्क्रू निकालने के बाद स्क्रू ड्राइवर के द्वारा हम अब इसको खोल लेते हैं। थोड़ा इसको सरकाना पड़ेगा, ऐसे करके सरका लेंगे इसको और ये निकल जाएगा। ये देखिए एक ही हाथ से निकल गया, आप दोनों हाथों से निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। इसको बोलते हैं हार्ड डिस्क, इसको बोलते हैं रैम। अब इसको हार्ड डिस्क में एक लगा हुआ स्क्रू, ये भी निकाल लेते हैं। दोस्तों रैम भी निकाल दी और हार्ड डिस्क भी निकाल दी। हार्ड डिस्क निकालने के बाद हल्का सा इसको ऐसे खींचेंगे तो निकल जाती है। इसको हमने आपको अलग अलग वीडियो में बताया हुआ, बहुत ही आसान है इसका रैम निकालना। हल्का से इधर करेंगे, हल्का से इधर करेंगे, फिर इसको यूँ कर देंगे और रैम निकल जाएगी। रैम पे देखो कितनी धूल है। इसी तरीके से बोर्ड पे मिलेगी। अभी आपको बोर्ड भी दिखाते हैं। देखिए दोस्तों हम निकाल रहे हैं अब इसका कीबोर्ड। डेल के लैपटॉप का कीबोर्ड अगर ऊपर के ऊपर है तो ये हल्के हल्के लोग होते हैं इसमें। हल्के से यूँ करेंगे और ऊपर कर देंगे, हल्का सा यूँ करेंगे, ऊपर कर देंगे, हल्का सा यूँ करेंगे अंदर को और ऊपर कर देंगे, हल्का से यूँ करेंगे और ऊपर कर देंगे। ऐसे करके दबा के ये लोग खुल जाएंगे। ऐसे करके पूरा निकल। देखिए ये जो है पत्ता है इसका, हल्का सा ऐसे करेंगे, ये निकल गया। और इसमें भी यहाँ स्क्रू लगे हैं, इसको भी निकालते हैं। कीबोर्ड निकलने के बाद स्क्रू खोलने के बाद ये हमने पैनल खोल दिया है इसका। देखिए दोस्तों हमने वॉशिंग मशीन के ऊपर ही पूरा पैनल खोल दिया है इसका। और ये देखिए इसकी हालत कैसी है। ये वाला सेल होता है जो हमको चेंज करना है, टू की हालत।